हाँ ये कॉर्नर की सीट है। कॉर्नर की सीट और पेटर पे लगा है। पेटर पर लगा है, बाकी आप छोटी मोटी एसेसरी आ गई। तो कोई बटन हो गया, आपकी जो चीज होगी यहाँ बंद के पर बटन है, नट है। काफी जोर बिजली तक बेटा मैं तो नहीं ठीक हूँ काफी आता। चलो लगा के दिखा हमारी वीडियो पूरी। हेलो भाइयों, सीट लग गई। सीट की होगी फिटिंग, प्रॉपर फिटिंग होगी। बाथरूम लगभग सारा कंप्लीट है। मैं भी वाश बेसिन रह गया, काउंटर वो काउंटर बना मुझे तो लगा वो, और एक रह गया तो लिया लो आ चीज रहेगी बस। हाँ ये कॉर्नर की सीट है। कॉर्नर की सीट और पेटर पे लगा है। पेटर पर लगा है, बाकी आप छोटी मोटी एसेसरी आ गई। तो कोई बटन हो गया, आपकी जो चीज होगी यहाँ बंद के पर बटन है, नट है। काफी जोर बिजली तक बेटा मैं तो नहीं ठीक हूँ काफी आता। चलो लगा के दिखा हमारी वीडियो पूरी। हेलो भैया, सीट लग गई। सीट की होगी फिटिंग, प्रॉपर फिटिंग होगी। बाथरूम लगभग सारा कंप्लीट है। मैं भी वाश बेसिन रह गया, काउंटर वो काउंटर बना मुझे तो लगा वो, और एक रह गया तो लिया लो आ चीज रहेगी बस।